क्या आपके सीलिंग फैन पर धूल जम जाती है? घबराइए मत। सनी इलेक्ट्रिकल्स के एक्सपर्ट्स बताते हैं, पंखा उतारे बिना भी आप उसे साफ कर सकते हैं। एक सूखे और मुलायम कपड़े का इस्तेमाल करें। पंखे के ब्लेड पर धीरे धीरे कपड़ा फेरें। सफाई करते समय फैन बंद और स्विच ऑफ होना चाहिए। अगर फैन बहुत ऊंचा है तो लंबी डंडी वाले डस्टर का उपयोग करें। कभी भी गीले कपड़े या पानी का इस्तेमाल न करें, इससे शॉर्ट सर्किट का खतरा बढ़ सकता है। पंखों की नियमित सफाई से हवा भी ताजगी से भरी रहती है। और भी आसान टिप्स के लिए जरूर आएं सनी इलेक्ट्रिकल्स।